तुमको पता है कि दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी है खूनी चिड़िया, और इसको शेर, हिप्पो, मगरमच्छ जैसे खतरनाक जानवर के साथ दोस्ती है, क्योंकि ये उनका जान बचाता है। आखिर कैसे बताता हूँ, बस लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो देखो यार, जब भी किसी जानवर के आँख, कान, नाक, मुंह कहीं पे भी कचरा जम जाता है तो ये पक्षी उसको खा के सफा चट कर देता है, और उसके बाद इसको पेट भर का खाना मिल जाता है और जानवर को सफाई। और यही नहीं, अभी और सुनिए, जब भी किसी जानवर को चोट लगता है या फिर घाव होता है तो उसके ऊपर का बैक्टीरिया ये खा के उस जानवर का घाव ठीक कर देता है। इसी कारण इससे खतरनाक से खतरनाक जानवर भी दोस्ती करके रखता है।